एक गरीब किसान के पास बहुत सारे मोर और बहुत सारे तोता रहते थे। वे बहुत सारे अंडे भी देते थे। लेकिन एक दिन तोते अंडे देना बंद कर देते हैं तो किसान को बहुत गुस्सा आ जाता है, तोतों को डंडे मारकर भगा देता है। तोते रोते रोते जाने लगते हैं। तभी एक तोता चक्कर खाकर नीचे गिर जाता है। तभी एक मुर्गी तोते के पास आती है और उसे घर ले जाती है। तोता सारी बात बताता है। फिर दयालु मुर्गी तोते को अंडे वाली दवाई पीला देती है। फिर तोता बहुत सारे अंडे देता है और रोने लगता है। फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।